बड़ा बगुला, ये बाहर से आया था माइग्रेट। ये पाकिस्तान से आया है, इसको भगाना चाहिए इंडिया से। ये क्यों आया रे पाकिस्तान से? तो ऑपरेशन सिंदूर करवा देंगे तो भाग जाएगा। सुन रहा है तू? नहीं एक्चुअली ये देखिए पाकिस्तानी बर्ड माइग्रेट करके इंडिया आया है बिना वीजा का। मोदी जी टारगेट हिम। ड्रोन का